तो क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। जी मैं भी बिल्कुल बेहतर। तो दोस्तों आज का गेम प्ले पहले जे बेहतर होने वाला है, क्योंकि हम इसमें अब अपना लेवल 5 का क्लैन अपग्रेड करेंगे। आप देख सकते हैं लेवल 5 का क्लैन है, इसको हमने अपग्रेड करना है। तो कैसे करना है आप देख सकते हैं। तो इसको अपग्रेड करने के लिए 7,50,000 चाहिए, चूँकि हमारे पास है 7,27,000। तो अमेजिंग और इंटरेस्टिंग करने के लिए यार अटैक तो बनते हैं ना, अटैक के बगैर तो मज़ा नहीं है। तो चलिए पहले एक अटैक करते हैं, फिर हमारे इतने कॉइन्स हो सकते हैं, तो फिर अपना क्या कहते हैं क्लैन अपग्रेड करते हैं। तो पहले अपनी लीग देख लेते हैं कि लीग में क्या जा रहा है। तो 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 हमारी 908 है। ये रहे हम। ओके अच्छा जी, मतलब टॉप पे आना पड़ेगा, टॉप प्लेयर्स ग्लैमर्स। तो चलिए अटैक शुरू करते हैं। सर्चिंग यार, मेरे पास सिर्फ आदमी बहुत थोड़े हैं वैसे तो 33 विज़र्ड्स हैं बस। तो ट्रूप्स अभी मैंने कहीं से लिए नहीं थे, तो मैं तो कह रहा हूँ यहीं पे अटैक शुरू कर देते हैं, बहुत मज़ा आने वाला है। एक इसको इधर लगा दिया, एक इसको, बाकी चलो अंदर। तो यार बस एक दफ़ा अटैक जीतना पड़े। चलो एक स्टार तो मिल गया बस। यार ये इसको ख़त्म करो यार, मैं तो कह रहा हूँ नहीं मिलने वाला ब्रो, बहुत मुश्किल है। तो दोस्तों यार आप देख सकते हैं इस पर हमने सिर्फ 2 स्टार अर्न किए हैं। चलो कोई बात नहीं, हमें बस कॉइन्स चाहिए थे अपने क्लैन अपग्रेड करने के लिए टाउन हॉल, तो हमें मिल चुके हैं। तो चलिए पहले अपने टाउन हॉल को अपग्रेड करते हैं। चलिए आप देख सकते हैं। तो यार इसमें मुझे कह रहे हैं 1 दिन लगेगा इसको अपग्रेड होने में, तो चलिए शुरू कर देते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास कितने थोड़े से कॉइन्स रह गए हैं। तो मेरे पास जम्स भी तो नहीं है ना। क्या अपग्रेड करें, इसका बूस्ट भी तो नहीं लग सकता। मैजिक आइटम्स हैं नहीं हमारे पास। ओह यार, वैसे अभी ना हमारे से कुछ भी अपग्रेड नहीं हो सकता, तो मैं आपको क्या मशवरा देता हूँ, इसको अपग्रेड नहीं यार।
28 यहाँ से भी ये कर लो। तो ठीक हो गया। तो चलिए आप अपने दूसरे क्लान की तरफ चलते हैं। और हाँ, मैं आप सबसे कहना चाहूँगा जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी जो भी वीडियो अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो ये मुझे लग रहा है मैंने कुछ गलत किया है यहाँ पे। सो मुझे इसको इधर निकाल के इसको अंदर रखना चाहिए। ओह नाइस। तो इधर भी अपग्रेड कर लेते हैं, तो इधर 5 हो जाएगा तो उधर 6। तो चलिए इसको अपग्रेड कर देते हैं। लगता है कोई चीज़ें अभी भी लेनी पड़ेंगी यहाँ से। वो कह रहे हैं जिससे कॉइन्स हमारे हो गए हैं बहुत कम। ओके, क्रिएट करना है एक, ये भी चाहिए। इसके लिए तो वो बहुत थोड़े हैं। तो चलिए अटैक करते हैं दोस्तों। इसमें अच्छे से अच्छा अटैक करेंगे, पिछले में तो अच्छा नहीं रहा। तो यहाँ पर अब सही हो गया, आराम सुकून। अरे ये क्या, बहुत नाइस। शाबाश, कुछ तो स्टार्स हों यार। दो, नाइस। चलो दो भी काफ़ी हैं यार। नो, ओके। तो दोस्तों इसमें भी हमने 2 स्टार अर्न किए हैं। आपको याद है पीछे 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 हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने 3 स्टार्स दोनों में अर्न किए थे। तो इधर मैं बूस्ट कर देता हूँ ताकि वो जल्दी जल्दी हो जाए। तो चलिए पहले फिर एक और अटैक करके देख लेते हैं। हमें कॉइन्स चाहिए। तो ओके, तो तुम इसको मारो।
यस यस नाइस। बहुत हार्ड ब्रो। अरे यार इसमें मुश्किल से 1 स्टार रन होगा। हाय हाय बहुत अफसोस हुआ यार। हम्म 100 जम्प्स नाइस ब्रो। हाँ मुझे थोड़े से और जंप मिल जाते हैं ना, कम से कम टाउन हॉल का यार कुछ हो जाता। तो चलिए पहले अगर आपको जम्प्स चाहिए तो इधर इन सारों को रिमूव करें यार, बहुत जल्दी आपको जम्प्स मिल जाएंगे। आप देखना अभी मेरे पास 130 हैं तो मुझे 258 चाहिए। तो क्या पता मिले मुझे इतने या मिलेंगे हैं, मिलेंगे ज़रूर, लेकिन ये नहीं पता कि कितने मिलेंगे। चलिए 139 हो चुके हैं। दोस्तों इतने मेरे पास हैं ड्रॉप्स कि मैं कर सकूं। 143 नाइस। तो मैं पॉज करके जल्दी जल्दी कर देता हूँ। तो यार दोस्तों देख लो यार, मैंने सब कुछ रिमूव किया यार, सब कुछ, फिर भी नहीं हुआ। तो चलिए एक टैग करते हैं, उसके बाद आके कुछ कर लेंगे यार। सब्र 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 सब्र, दो में दूँगा। एक चीज़ तो मैंने रेडी की ही नहीं भाई, इस बार ये ज़रूरी था यार आपके लिए सिर्फ। चलिए अटैक, नहीं नो कॉइन्स तो चेक करो यार, 3000 से क्या होता है। नहीं यार इसका सख्त है भाई, कोई अच्छा सा दे दो। नो नो यार, ये अच्छा आता है तो वो होता ताकतवर है। अरे आगे मेरे को नींद आ रही है। चलते रहो भाई चलते रहो। शान तो सही है, 54 काफ़ी है हमारे लिए। तो पहले
अरे यार कुछ भी नहीं टिका इनके सामने तो। मार दो इनको यार, मारो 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 मारो। अरे यार चलो कोई बात नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो में तो हम अपना टाउन हॉल अपग्रेड नहीं कर पाए, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ध्यान रखिए। और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।